अरे यहाँ पर तो एक हरा फूल है, मैं इसको छू कर देखती हूँ क्या होती है। अरे वाह, मैं तो खुद ही हरा हो गई हूँ। अब मैं इस रेड फूल को छू कर देखती हूँ क्या होती है। अरे वाह, मैं तो रेड कलर की हो गई हूँ, मैं तो बहुत ही खूबसूरत हो गई हूँ। अब मैं इस येलो फूल को छू कर देखती हूँ क्या होती है। दोस्तों, मैं जब तक इसको छू रही हूँ तब तक तुम सभी लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे वाह, मैं तो फिर से पहले की तरह हो गई और मैं बहुत ही ज्यादा खूबसूरत भी हो गई।